Hello everyone, how are you all? Today we are going to learn chapter number 5 of grade 9 and the name of that chapter is Fundamental Unit of Life. Here is a part 1 of that video. Subject Science. In this video you have learned some of the thing and that things are these 6 things you have to learn in this video. Here is a part 1. After part 1, I'll upload part 2 and in part 2, your chapter is complete. So, first we start with point 1, that is what is cell. So, first of all, what is cell? So, cell is a structural and a functional unit of any living organism, or else you can say a cell is a smallest unit of life, so that you can say it a building block of life. Building block of life in the sense, if you're talking about or else you can compare it with normal example, that take example of your house. Your house is made up of so many things, but brick is a main building block of your house, that so many bricks are joined together and your house will form. At the same way, so many cells are joined together and form a So many cells are joined together and form your body. That's why the cell is a building block of life. So, after learn these two definition, you may have question, what is a word cell meaning and where it come from? So, cell is not an English word, but cell is a Latin word. And the meaning of cell in Latin language is a little room. So, little room is an English meaning. After learning what is cell, you may have to learn how many types of cell are there in body. So cell have a various of types. Here you can see this one is a red blood cell. This one is a epithelial cell. Epithelial cells mean your skin cells. This one is a ovum cell. This one is a bone cell. This one is nerve cell. Sperm cell and this one is a smooth muscle cells. That means your muscle cells. So after learning the definition of cell, you just aware of that cell have so many size and so many shapes in that cells are present. So after learning what is cell and the type of cell, you have to learn how the cell is discovered. So now we will move on a discovery of cell. Cell is firstly discovered by a scientist and the name of that scientist is Robert Hooke. Robert Hooke showed the cork resembled the structure of honeycomb consisting of many little compartment. अब Robert Hooke को ये पता कैसे चला कि ये cell है? तो क्या हुआ कि Robert Hooke showed the cork. Now what is the word cork meaning? Cork means a bark of tree. So Robert Hooke showed that bark of tree and correlate that structure with the honeycomb. Honeycomb means वो जो मधुमक्खी का छत्ता होता है, that one. So Robert Hooke correlate the structure of bark of tree with the honeycomb. Like honeycomb have a various little compartment, at the same way cork have a various little compartment. Cork is nothing else but a substance which comes from a bark of tree. And this discovery is done by Robert Hooke in the year of 1665. For this discovery he used microscope, and that microscope is nothing automatic but it is a self-designed microscope by Robert Hooke. Robert Hooke see the cell with the help of his own design microscope. Robert Hooke called this boxes cells. वो जो cells उसको वो जो boxes दिखे थे ना उनके मधुमक्खी के छत्तों जैसा उसने compare किया था, उस boxes को उसने नाम दिया cell. As we already learned, Robert Hooke used microscope to see cell, but that one is a self-designed microscope by him. But in nowadays we use electro microscope, which is run with the help of
electricity. So here is an image of that microscope. Here you can see so many labels are mentioned. So from where you can see is eyepiece, then it's a body tube, then this one is a objective lenses, then coarse adjustment, fine adjustment, the base of that, the mirror, then iris, and the stand on which you put your slide, and this one is a clips which hold your slides. And here there is a history of cell study, that how many scientists research a cell. So first of all, it's researched by Robert Hooke in 1665, and he termed it cell and looked from Koch cell. Then Robert Brown 1831 and discovered nucleus in cell. After that, Theodore Chauvin, that is 1838, and it says cell are the unit of biological structures. After that, Matthias Sladen, that is 1850, and he says cell are the fundamental basis of life. So basically the title of your chapter is given from this portion. Then Virchow in 1858, and he says that all cells come from a one single cell. It means a discovery of various type of cell is came from a single cell only. So after learning this portion, you have to learn what is cell theory. I'll explain you what is this, but before that you have to learn some theoretical part. So cell theory is formulated in 1839 by Theodore Schwann and Matthias Sladen, and that cell theory is this 3 points. Cell theory in the sense, what is a cell and how it work, what is the meaning of that. So all living organisms are composed of cell. That one is the first portion of that cell theory. Then the second one is cell is a fundamental unit of life, and the third one is all new cells came from pre-existing cell. Ab इनकी ये जो सेल थियरी थी, ये सेल थियरी तीन साइंटिस्ट के थ्रू दी गई है. ऑलरेडी मैंने आप सबको बताया है कि जब साइंस की बात आती है तो साइंस सिर्फ थियरी पे बिलीव नहीं करता है, साइंस को प्रैक्टिकल प्रूफ चाहिए. तो ये तीन ऐसे साइंटिस्ट थे, साइडन, स्वान एंड विर्चो, कि इन्होंने प्रैक्टिकली प्रूफ करके दिखाया. सो इनके प्रूफ के अकॉर्डिंग सेल थियरी एग्जिस्ट हुई. और उन सेल थियरीज के अंदर क्या था, फर्स्ट वन कि वो लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर होते हैं, कि सेल से ही लिविंग ऑर्गेनिजम्स बने हैं, देन वो उनकी बॉडी का फंडामेंटल पार्ट है, एंड ये सारे सेल्स प्री एग्जिस्टिंग सेल्स में से डेवलप हुए हैं. सो दिस इज अ सेल थियरी. सो आफ्टर लर्निंग ऑल दिस, नाउ यू हैव टू लर्न अ टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म डिपेंडिंग ऑन द नंबर ऑफ सेल्स, दैट हाउ मेनी टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म यू कैन क्लासिफाई फ्रॉम नंबर ऑफ सेल. सो हियर मेनली अ टू टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स. First one is unicellular and second one is multicellular, which is classified on the basis of number. So here what is a two word means? So unicellular means a type of cell which have a single cell in the body. Here is that a made up of one cell is known as unicellular, and the examples are amoeba and paramecium. Don't forget to underline these two words. Here I'll type it, that's why this one is in italic form, but if you are writing then you have to underline it. And then multicellular organism. So organisms made up of multiple number of cell is known as multicellular organism, or else you can write like organisms made up of two or more than two cells is known as multicellular organism. And the examples are humans and animals. Now we have to learn a second classification of cell, and that classification is on prokaryotic cell and eukaryotic cell. So here this one is a prokaryote and this one is eukaryote. Prokaryote means not fully developed cell, and eukaryote means a well developed cell. So here prokaryotes are small in size, eukaryotes are large in size.
prokaryotes does not have nucleus. That means nucleus is absent, whereas in eukaryotes nucleus is present. Here nucleus is absent, that why a single DNA molecule is present, because nucleus ही नहीं है तो DNA molecules कहाँ से generate होंगे. So सिर्फ उनके पास एक single DNA molecule होता है. But here eukaryote have a nucleus present here, that's why a several DNA molecule is present here. Prokaryotes does not have a membrane bound organelles, but eukaryotes have a membrane bound organism. So many organisms are present here, like endoplasmic reticulum, Golgi bodies, vacuoles, ribosomes, mitochondria, etc. In this, vacuoles are absent. In this means in prokaryotes, vacuoles are absent, but in eukaryotes, vacuoles are present for the food storage. The examples of prokaryotes is bacteria and cyanobacteria, and the example of eukaryote is plant, animal and fungi. Now you have to learn what is plant cell and what is animal cell. Already you learn unicellular, multicellular, then prokaryote, eukaryote, and now it is plant cell and animal cell. These all are a various type of classification of cell. So we start with plant and animal. Here we are learning in a difference form. So at the same time both is completed. So plant cell and animal cell. Plant cell have cell wall, but animal cell does not have cell wall. Plant cell have plastids in it, but animal cell plastid is absent. Plant does not have centrioles and centrosomes, but animal cells have it. Plant cell have a large vacuoles, but less in number. But in animals, vacuoles are small, but more in numbers. In plant cell, nucleus lies in one sided. That means उनका जो cell है उनमें nucleus एक side के corner में पड़ा होता है. But in animal cell, nucleus lies in the center. But अगर आप animal cell की बात कर लो तो उनका जब structure देखोगे, nucleus is in the center, cause उसको पूरी cell की control करनी होती है, command देनी होती है. Now plant cell is rigid cell, but animal cell is flexible cell. Plant cell larger in size, but animal cell is smaller in size. Plant cell store starch for the energy purpose, but animal cell stored glycogen for the energy purpose, and from that glycogen, whenever the body need energy, this glycogen convert in a glucose and our body get instant energy if we are not eating or drinking for some time. Now after learning the type of cells, now the cell portion is complete. Now we will move on solution, that how many types of solutions are there. But before learning the type of solution, you have to learn what is diffusion and what is osmosis. So let me start with diffusion and osmosis. So here the first term is of diffusion and the second term is of osmosis. So diffusion means a movement of solid particle from higher concentration to lower concentration is called diffusion. Getting? So diffusion means a movement from higher concentration to lower concentration is known as diffusion. मतलब कि जो सॉल्यूट के पार्टिकल है, सॉल्यूट के पार्टिकल मतलब कि जो चीजें पिघलने वाली है, जैसे कोई चीज के अंदर आप, जैसे पानी है तो पानी के अंदर आप नमक डालते हो तो नमक सॉल्यूट हो गया आपका. तो सॉल्यूट पार्टिकल की हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन तरफ की मूवमेंट को बोला जाता है डिफ्यूजन. नाउ वी विल लर्न व्हाट इज ऑस्मोसिस. सो द मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट पार्टिकल फ्रॉम लोअर कॉन्सेंट्रेशन टू हायर कॉन्सेंट्रेशन इन द प्रेजेंस ऑफ सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन इज कॉल्ड ऑस्मोसिस. Here the movement of solvent particle. Solvent particle मतलब a type of solution in which solute dissolves. Here again I am taking a example of salt water, कि water के अंदर अगर आप salt डाल रहे हो तो salt हुआ आपका solute क्योंकि वो dissolve हो रहा है, और water हुआ आपका solvent क्योंकि वो salt को dissolve कर रहा है. So salt is a solute
and water is a solvent. The movement of solvent from lower concentration to higher concentration in the presence of सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन, वो क्या हो गया? ऑस्मोसिस. याद रखना, डिफ्यूजन हायर टू लोअर है, ऑस्मोसिस लोअर टू हायर है, बट इन दोनों के अंदर पार्टिकल्स अलग अलग है. इनमें सॉल्यूट है, इनमें सॉल्वेंट है, बट ये लोअर टू हायर कब होगा? जब वहां पे सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी. सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन मतलब क्या है? कि वो कोई भी चीज को एंट्री और एग्जिट के लिए अलाउ करेगी. डन. डिफ्यूजन ऑन ऑस्मोसिस समझ में आया? तो अब हम क्या करते हैं, टाइप ऑफ सॉल्यूशन के ऊपर जाते हैं. सो हियर थ्री टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन आर देयर, एंड दैट इज हाइपरटोनिक, हाइपोटोनिक एंड आइसोटोनिक. हियर आर द थ्री टर्म्स, हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक एंड आइसोटोनिक. नाउ हाइपोटोनिक मीन्स द सॉल्यूशन विच हैव लोअर कंसेंट्रेशन देन अदर, मतलब कि कोई सॉल्यूशन है उसका खुद का कॉन्सेंट्रेशन लो है, बाहर का कॉन्सेंट्रेशन हाई और खुद का कॉन्सेंट्रेशन लो, तो वो सॉल्यूशन हुआ हाइपोटोनिक सॉल्यूशन. देन नाउ हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, द सॉल्यूशन विच हैव हायर कॉन्सेंट्रेशन देन अदर, कि ऐसा सॉल्यूशन जिसका खुद का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है और बाहर किसी चीज का कॉन्सेंट्रेशन कम है, तो दैट वन इज अ हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन. कि भाई हाइपर मतलब ज्यादा, कि खुद का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है बाकियों के कंपैरिजन में, सो दैट वन इज हाइपरटोनिक सॉल्यूशन. वर्ड को सिनोनिम्स के जैसे याद रखना. हाइपर मींस ज्यादा, तो उसका कॉन्सेंट्रेशन भी क्या होगा? ज्यादा होगा. सो हायर कॉन्सेंट्रेशन इज हाइपरटोनिक एंड लोअर कॉन्सेंट्रेशन इज हाइपोटोनिक. नाउ द लास्ट वन इज आइसोटोनिक. आइसोटोनिक सॉल्यूशन हैव इक्वल कॉन्सेंट्रेशन देन अदर, मतलब ऐसे सॉल्यूशंस जिनका कॉन्सेंट्रेशन बाहर के एनवायरमेंट के साथ इक्वल है, दैट इज आइसोटोनिक सॉल्यूशन. इन तीनों चीजों को आप बेस्ट कोरिलेट कर सकते हो. घर में ही कोई एग्जांपल लेके, वो जो ग्रेप्स आती है ना, जो सूखी हुई ग्रेप्स जिसको हम किशमिश बोलते हैं, उसी किशमिश को आप ट्राई करना. पानी के बाउल के अंदर रख दोगे ना, तो वो क्या हो जाएगा कि उसके अंदर पानी, आप रात को अगर उसको भिगो के रख दोगे, सुबह क्या हो जाएगा, वो किशमिश फूल जाएगी, क्योंकि वो जो किशमिश थी उसका अंदर का कॉन्सेंट्रेशन हायर था, क्योंकि अंदर वो डेंस थी, तो उसके अंदर क्या होगा कि वो खुद हाइपरटोनिक सॉल्यूशन है. बाहर हमने जो पानी डाला है वो एकदम पतला सा थीन होता है, सो वो हाइपोटोनिक सॉल्यूशन है. तो वो क्या करेगा कि अब वो जो ऑस्मोसिस की प्रोसेस मैंने आपको बताई थी ना, कि लोअर कॉन्सेंट्रेशन टू हायर कॉन्सेंट्रेशन, तो पानी लोअर कॉन्सेंट्रेशन का है और आपकी जो किशमिश है वो हायर कॉन्सेंट्रेशन की है, तो वो बाहर का पानी लोअर कॉन्सेंट्रेशन से हायर कॉन्सेंट्रेशन तक मूव करेगा. अब वो छोटी सी सूखी हुई किशमिश के अंदर पानी आएगा तो वो किशमिश क्या हो जाएगी? फूल जाएगी. बट फूलेगी फिर भी एक लिमिट तक, बलून जैसे फूल के बड़ी नहीं हो जाएगी, उसकी एक लिमिट तक फूलेगी, जब तक वो किशमिश का कॉन्सेंट्रेशन और बाहर के पानी का कॉन्सेंट्रेशन इक्वल ना हो जाए. और जब उन दोनों का कॉन्सेंट्रेशन इक्वल हो जाएगा, वो फूलना क्या हो जाएगी? बंद हो जाएगी. तो उस टाइम पे वो सॉल्यूशन कौन सा हो गया? आइसोटोनिक. गेटिंग माय पॉइंट? किशमिश थी हाइपरटोनिक, पानी था हाइपोटोनिक. जब आपने उनको मिक्स कर दिया, एक के अंदर डाल के रख दिया, किशमिश फूल गई और वो सॉल्यूशन बन गया आइसोटोनिक. सो आफ्टर लर्निंग सो मेनी टाइप्स ऑफ सेल, अ टाइप ऑफ सॉल्यूशन, Now we will learn about cell, that from which cell is made up of. What is a component of cell? So here we are starting with the first component of cell, and that is cell membrane. The content number one of cell, that is cell membrane. So what is cell membrane and how it is? Here, cell membrane is the outermost layer of the cell. मतलब कि वो सेल के बाहर का पोर्शन है, जो बाहर की मेम्ब्रेन है, दैट वन इज अ आउटर मोस्ट मेम्ब्रेन. देन इट इज अ लिविंग पार्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म, कि वो कोई भी ऑर्गेनिज्म का लिविंग पोर्शन है. सेल मेम्ब्रेन इज नॉट बिकम अ डेड, वो हमेशा लिविंग पोर्शन में होती है. लिविंग होने की वजह से ही क्या होगा, उनके अंदर वो जो ट्रांसमिशन है लिक्विड का या ऑस्मोसिस वगैरह, जो एंट्री एग्जिट के लिए मूवमेंट को ट्रांसपोर्ट करवाना है, वो हो सकता है. Then it is very thin, elastic and semi-permeable in nature. कि जो cell membrane है वो क्या होती है, बहुत ही thin होती है.
देन वो इलास्टिक होती है, मतलब मूवेबल होती है, फ्लेक्सिबल होती है, एंड इट इज सेमी परमिएबल इन नेचर. सेमी परमिएबल मतलब सिलेक्टेड चीज़ों की एंट्री एंड एग्जिट वो सेल के अंदर अलाव करती है, जैसे वाटर है, प्रोटीन्स है, सॉल्ट के सॉल्यूशंस है, उनको वो इन आउट करने देती है. एंड इट इज कंपोज ऑफ प्रोटीन एंड लिपिड. सेल मेम्ब्रेन किससे बनती है? प्रोटीन से और लिपिड से. हियर इज द इमेज ऑफ सेल मेम्ब्रेन. दिस वन इज अ इनर पार्ट. यू कैन सी माई रेड एरो. हियर इज अ इनर पार्ट एंड दिस वन इज अ आउटर पार्ट. हियर एट आई मेंशन एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, दैट मीन्स आउटसाइड, एंड दिस वन इज अ साइटोप्लाज्म, दैट मीन्स इनसाइड द सेल, एंड दिस वन इज अ सेल मेम्ब्रेन, दैट वन इज अ बायलेयर मेम्ब्रेन. यू कैन सी दैट दिस वन इज अ फर्स्ट लेयर एंड दिस वन इज अ सेकेंड लेयर, एंड दैट जॉइंट विथ अपोजिट साइड्स. हियर इज अ फर्स्ट पोर्शन एंड हियर इज अ सेकेंड पोर्शन, एंड वी कॉल इट अ सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन. दिस इज बिकॉज ऑफ दिस वन, बिकॉज दिस पोर्शन अलाउज सम मॉलिक्यूल्स टू एंटर एंड एग्जिट, सो दैट्स वाई इट इज अ सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, एंड इट इज मेड अप ऑफ लिपिड्स एंड प्रोटीन. हियर यू कैन सी दिस वन इज अ फॉस्फोलिपिड्स, सो इट इज मेड अप ऑफ लिपिड्स, एंड प्रोटीन्स आर ऑल्सो ऑन देयर, सो इट इज मेड अप ऑफ प्रोटीन्स. सो नाउ वॉट इज द फंक्शन ऑफ दिस? बींग अ सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, इट अलाउज द सिलेक्टिव पैसेज ऑफ मॉलिक्यूल इन एंड आउट ऑफ द सेल. एंड ऑलरेडी आई टोल्ड यू कि इसका फंक्शन क्या है, कि ये कौन सी है? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है. सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होने की वजह क्या होगा? कि वो कोई कोई सिलेक्टेड मॉलिक्यूल की एंट्री और एग्जिट क्या करेगी? अलाउ करेगी. दैट्स वाई इट इज अ सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन. सो द फर्स्ट पोर्शन यू इज लर्न एंड दैट इज सेल मेम्ब्रेन. नाउ वी हैव टू लर्न सेल वॉल, दैट वन इज द सेकेंड पार्ट. सेल मेम्ब्रेन एंड सेल वॉल इज नॉट अ सेम पार्ट, माइंड दैट. सो सेल वॉल इज अ नॉन लिविंग पार्ट ऑफ द सेल, और सेल मेम्ब्रेन क्या थी? दैट वन इज अ लिविंग पार्ट ऑफ द सेल, बट सेल वॉल इज अ नॉन लिविंग पार्ट ऑफ सेल. नाउ इट इज थिक एंड फ्रीली परमिएबल मेम्ब्रेन. आपकी सेल मेम्ब्रेन थीन थी, बट आपका सेल, आपकी सेल वॉल थिक है. सो सेल वॉल इज नॉन लिविंग एंड अ थिक फ्रीली परमिएबल मेम्ब्रेन. एंड सेल मेम्ब्रेन इज सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन, की वो कोई कोई चीजों को ही अंदर आने देती थी, बट सेल वॉल फ्री परमिएबल मेम्ब्रेन है, वो सबको एंट्री एग्जिट अलाउ करती है. नाउ द सेकेंड वन इज मेड अप ऑफ सेल्यूलोज. सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ लिपिड एंड प्रोटीन, बट सेल वॉल इज मेड अप ऑफ सेल्यूलोज, एंड सेल वॉल इज ओनली प्रेजेंट इन प्लांट सेल्स. इन एनिमल सेल्स इट इज एब्सेंट. नाउ व्हाट इज द फंक्शन ऑफ सेल वॉल? सो द फंक्शन ऑफ द सेल वॉल इज इट अलाउज पैसेज ऑफ ऑल मॉलिक्यूल्स इन एंड आउट ऑफ द सेल, कि ये सारे मॉलिक्यूल्स को एंट्री एग्जिट अलाउ करेगा, क्योंकि ये फ्रीली परमिएबल मेम्ब्रेन है. दैट्स वाई वो सारे मॉलिक्यूल की एंट्री एग्जिट अलाउ करता है. अब ये थिक है और सेल्यूलोज की बनी हुई है, दैट्स वाई इट प्रोवाइड्स रिजिडिटी टू प्लांट स्ट्रक्चर एंड प्रोटेक्ट्स द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. विद दैट इट प्रिवेंट ड्राइनेस इन सेल. Here you can say this one is a cell and this is a cell wall. This green one is also a part of cell wall and this outer structure is also part of cell wall. This one is a primary cell wall and that green is secondary cell wall. Now this is so thick, that's why it is provide rigidity to plant cell and protect the plasma membrane inside the cell, and this both part permit transportation in and outside of the cell. So after learning cell wall, now we will move on a third point, and the third point is cytoplasm. Cytoplasm is nothing else but a jelly like fluid inside the cell. So it is a jelly like viscous and a colorless fluid inside the cell is known as cytoplasm. You can write anything, jelly like fluid, viscous fluid, colorless fluid is known as cytoplasm. Now the aqueous ground substance of cytoplasm is called cytosol. Ki ye jo cytoplasm ka main ingredient hai, wo jelly like material ka, that ingredient is cytosol.
सॉल्व एंड दिस साइटोसोल कंटेन्स अ वेराइटी ऑफ सेल ऑर्गेनल्स एंड अदर इंसॉल्यूबल वेस्ट. और इसी साइटोप्लाज्म के अंदर बहुत सारी सेल ऑर्गेनल्स होती है जो वहाँ पे स्टे करती है एंड दैट प्रोड्यूस्ड स्टोरेज प्रोडक्ट लाइक स्टार्च ग्लाइकोजन एंड लिपिड. कि सेल ऑर्गेनल्स के साथ साथ उनके अंदर स्टार्च ग्लाइकोजन एंड लिपिड भी स्टोर होते हैं. नाउ द फंक्शन ऑफ साइटोप्लाज्म इज इट कंटेन्स सेलुलर ऑर्गेनिज्म. साइटोप्लाज्म का वर्क ही है कि सेल ऑर्गेनिजम्स को कंट्रोल करना. सो द फर्स्ट पॉइंट इज कंटेनिंग सेलुलर ऑर्गेन्स. नाउ इट एक्ट एज अ सोर्स ऑफ वाइटल मॉलिक्यूल लाइक एमिनो एसिड प्रोटीन्स शुगर एंड मिनरल्स. की साइटोप्लाज्म ऐसी चीज है जिनमें से आपको ये सारे मॉलिक्यूल्स मिल जाते हैं क्योंकि दे आर फ्लोट इन साइटोप्लाज्म. इन साइटोप्लाज्म एक्ट एज अ बीज ऑफ कैरिंग आउट सेलुलर एक्टिविटीज लाइक मेटाबॉलिज्म. कि आपकी जितनी भी मेटाबॉलिज्म की एक्टिविटी है आपके ब्लड का आपके फूड का डाइजेशन होना इन द सेंस कि जो ग्लूकोज बन गया है ग्लूकोज में से एनर्जी बनना, ये सारी चीज़ें मेटाबॉलिज्म के अंदर आती है. तो ये मेटाबॉलिज्म का सारा वर्क उनकी सारी एक्टिविटी किसके थ्रू होती है, इट इज डन बाय साइटोप्लाज्म. सो हियर इज अबाउट साइटोप्लाज्म. नाउ वी विल मूव ऑन कंप्लीटिंग द टू पार्ट्स. नाउ वी विल मूव ऑन द थर्ड पॉइंट एंड दैट इज न्यूक्लियस. सो वॉट इज न्यूक्लियस? न्यूक्लियस इज अ डेंस एंड स्पेरिकल ऑर्गन. इट इज बाउंड बाई टू मेम्ब्रेन एंड फॉर्म न्यूक्लियर एनवेलप. बाउंड बाई टू मेम्ब्रेन दैट मीन्स न्यूक्लियस की दो लेयर की मेम्ब्रेन होती है. एक लेयर तो होता है उसके ऊपर एक दूसरा लेयर होता है. दैट्स वाई इट इज अ टू मेम्ब्रेन ऑर्गेनल एंड इट विल फॉर्म न्यूक्लियर एनवेलप. एनवेलप दैट मीन्स कवर. तो इनके अंदर दो मेम्ब्रेन का कवर है, एक मेम्ब्रेन और उसको कवर कर रही है दूसरी मेम्ब्रेन. सो दैट्स वाई इट विल फॉर्म न्यूक्लियर एनवेलप एंड दिस न्यूक्लियर एनवेलप कंटेन्स सम पोर्स. कि इनके ऊपर कोई कोई होल होते हैं, पोर्स होते हैं. अब न्यूक्लियस के ऊपर पोर है, दैट्स वाई इट इज नोन एज न्यूक्लियर पोर्स. दिस न्यूक्लियस हैव अ सब्सटेंस प्रेजेंट इन साइड दैट एंड दैट सब्सटेंस इज नोन एज न्यूक्लियोप्लाज्म. न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म करके एक सब्सटेंस लोकेटेड होता है. आपको ये जो लाइट पर्पल कलर का सब्सटेंस दिख रहा है मेरा एरो जहाँ पे रेड कलर का वहाँ पे देखना, ये जो पूरे ये जो थ्रेट लाइक है वो नहीं, वो जो पीछे बैकग्राउंड में आपको पर्पल दिख रहा है दैट वन इज अ न्यूक्लियोप्लाज्म. जैसे सेल के अंदर जेली लाइक मटेरियल साइटोप्लाज्म होता है, एट द सेम वे न्यूक्लियस के अंदर जेली लाइक मटेरियल न्यूक्लियोप्लाज्म होता है. नाउ न्यूक्लियस कंटेन्स क्रोमोजोम एंड दे कंटेन जीन्स विच आर सेंटर ऑफ अ जीनेटिक इंफॉर्मेशन. न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म तो है ही, बट उसके साथ क्रोमोजोम्स भी प्रेजेंट होते हैं. आपको ये जो थ्रेट लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है ना डार्क ब्लू कलर के अंदर, दैट आर द क्रोमोजोम्स. अब क्रोमोजोम्स कंटेन्स जीन. की क्रोमोजोम्स के अंदर बहुत सारे जीन्स होते हैं और ये जीन्स के अंदर हमारी जीनेटिक इंफॉर्मेशन कैरी होती है और यही जीनेटिक इंफॉर्मेशन हमें हमारे पेरेंट्स के थ्रू हेरिडिटरी में मिलती है. नाउ व्हाट इज द फंक्शन ऑफ न्यूक्लियस? न्यूक्लियस इज अ स्टोर हाउस ऑफ जीन. कि ये जीन का स्टोर हाउस है, क्योंकि पहले ही मैंने बताया कि ये जो सेंटर वाला पार्ट है यहाँ पे बहुत सारे क्रोमोजोम्स प्रेजेंट है और इन क्रोमोजोम्स के अंदर जीन्स प्रेजेंट है. तो इन जीन्स को स्टोर करने का काम कौन करता है? क्रोमोजोम करता है. इट रेगुलेट्स द सेल साइकिल. कि ये सेल की साइकिल को रेगुलेट करता है कि ये जो पूरा सेल है वो कितने टाइम तक जिंदा रहेगा, कौन से टाइम पे कौन सा सब्सटेंस सिक्रीट होगा, कितने प्रोटीन्स बनेंगे, कब उसकी डेथ होगी. तो ये पूरी सेल साइकिल रेगुलेट होती है न्यूक्लियस के थ्रू. नाउ न्यूक्लियस कंट्रोल्स ऑल द मेटाबॉलिक एक्टिविटी ऑफ द सेल. कि ये जो न्यूक्लियस है ना जो सेंटर में, वो पूरे सेल की मेटाबॉलिक एक्टिविटी, इनके जितने भी ऑर्गेनल्स है उन सारे ऑर्गेनल्स के अंदर कहीं पे भी कुछ भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है सेल के अंदर, वो सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज किसके थ्रू होती है? इट इज हैंडल्ड बाय न्यूक्लियस. सो हियर आर द सेल कंटेन विच वी कंप्लीट. इन सेल कंपोनेंट वी विल लर्न अबाउट सेल मेम्ब्रेन, सेल वॉल, साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियस. क्लियर एवरीवन? सो हियर वी आर कंप्लीटिंग विथ आर फर्स्ट वीडियो. इफ यू हैव एनी डाउट्स देन मेंशन योर डाउट इन
कमेंट्स. थैंक यू एवरीवन.